प्यारे भाई और उनकी प्यारी बहनों से गाइस मैं आप जो को एक फनी ऐप लेकर आ रहा हूँ भाई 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 उसका नाम है भाई 100+ फाट साउंड। ये इंस्टॉल कर इसके भाई तीसरा बात सुनना। कितना लंबा है भाई। हाँ भाई। और भाई मैं आपको ये बताऊँ उसकी पिचकी निकली होती, एक पिचकी निकली होती। चलो गाइस बस आपको ये आपके बारे में बताना था। ये बातें या क्या है? जैसे आपकी हमारी बात भाग रहा हो